अस्सलाम वालेकुम। मैं रुक विला के उम्मीद है सारे दोस्त ठीक हो। सो बिस्मिल्लाह पढ़ के एकदम मज़ेदार विलाग तो करेंगे पे शुरू। विलाग हूँ शुरू करेंगे पे विलाग पहले मैं बड़ा छोड़ा ही थोड़ा बहुत रुके गया बहुत ज़्यादा बारिश है तो अल्लाह बचाए हालात बहुत रोड भी ख़राब गलियाँ भी ख़राब बस रुकन जाए चाह शाह पीती से हूँ उठा बोला महंगे विलाग दी सलाम करा जा दोस्तों को ते वो भी ला रहे सन ट्रैक्टर ट्रैक्टर फसे पे दिखा रहे सन ते मौसम चेक करो हाले बदल वधन तो उम्मीद है सारे दोस्त ठीक हो। सो बिस्मिल्लाह पढ़ के आ जाओ तो जल्दी जल्दी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो जो रुक विलागर को सब्सक्राइब करो तो वात आज शोल देखो ट्रैक्टर का।